أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا سابق آيات میں ذکر تھا انسان کے مزاج اور فطرتوں کا سابق آیت اور اس آیت میں اسی فطرت کے مطابق جڑتا ہے انسان دنیا سے دنیا کی زندگی کو انسانوں کی قسم دنیا اور دنیا کی چیزوں سے دنیا کی زندگی کو سب کچھ سمجھ بیٹھتی ہے دوسرا فریق دنیا کی زندگی کے ہر پہلو کو آخرت پر یقین رکھ کر آخرت سے جوڑتا ہے دنیا ملتی تو دونوں کو ہے دنیا سے جڑتے دونوں ہیں لیکن جوڑ جوڑ میں فرق ہے بس یہی فرق ہے انسانوں میں جو فرق ہو جائے گا آخرت میں جنتی اور دوزخی کا تو ایک پہلو کا تذکرہ کل اس کی تفصیل گزری جو صرف دنیا داری کے لیے دنیا کی زندگی کے لیے سب کچھ اسی غرض سے اسی مقصد سے چل پڑتا ہے تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ ہی مدد کرتے ہیں اللہ ہی عطا کرتے ہیں اور اس کے طلب کے مطابق برابر بھی دے دیتے ہیں کبھی زیادہ دیتے رہتے ہیں کبھی کم دیتے رہتے ہیں کبھی اس میں بھی محروم بھی کر کر آزمائش بڑھا دیتے ہیں تو اس کا دوسرا پہلو آج کی آیت میں جو کوئی بھی انسان قید کلیہ لیکن اس قید کلیہ میں ایمان کے ساتھ یعنی مسلمان کے لیے خاص طور پر وضاحت اسلامی رنگ اسلامیت کو پیدا کرنے کے لیے انسان کی زندگی طریقہ جینے کا رنگ ڈھنگ اسی کا نام دین ہے اللہ کے بتائے طریقے پر تو وہ دین اسلام ہے اس سے ہٹ کر دوسرا پہلو دے دیتا ہے دین غیر اسلام لہذا جو کوئی آخرت کا ارادہ رکھ کر اپنی زندگی کے ہر کام کو اس کے ساتھ جوڑ دیتا ہے کام تو وہی کرنا ہے جو غیر مسلم بھی کرتا ہے آپ بھی کھاتے ہیں کماتے ہیں پیتے ہیں اسباب فراہم کرتے ہیں اٹھتے بیٹھتے ہیں وہ بھی وہی کرتا ہے لیکن یہ ایمان رکھتا ہے اللہ کے بتائے طریقے کے اوپر آخرت کا یقین رکھ کر اس میں آنے والی رکاوٹوں کے اوپر صبر کرتے ہوئے اللہ سے مدد لے کر اللہ کا منشا سمجھ کر آخرت والی زندگی کو اس کے ساتھ جوڑ کر کرتا ہے تو جو کوئی بھی آخرت کے ان پہلوؤں کا خیال رکھ کر آگے بڑھتا ہے وہ سعالہ سایہ اور اس کے لیے خوب کوشش کرتا ہے اب خوب کوشش میں ہر کام میں مثلا دن میں 5 نمازیں فرض ہیں جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے رکاوٹیں ایسے کوشش کرنے والوں کے لیے رکاوٹیں بھی بنتے ہیں کبھی دوست احباب کبھی کوئی گھر کی ضرورت کبھی کوئی کہتا ہے کہ اسی وقت ملنا ہے اسی وقت گفتگو ہوں گی فلاں گی فلاں گی مختلف قسم کے پہلو نکلیں گے جھوٹ کا سہارا لینا ہی نہیں ہے حالات ایسے بنتے چلیں گے کبھی اپنوں میں کبھی غیروں میں کبھی محلے میں کبھی اڑوس پڑوس میں آزمائش ہوتی ہے تو ان تمام صورتوں میں بس ایک پہلو مد نظر رکھا ہے ایمان اور وہ اعمال وہ کام جو اللہ جس سے راضی ہوتے ہیں اللہ نے جس کے کرنے کا حکم دیا ہے پابندی لگائی ہے اس کے خلاف ہونے نہ پائے یہ سمجھ کر زندگی کے ہر پہلو میں چلتے ہیں یہ سب ایمان کے بعد
वसा लहा साया, उसके लिए खूब कोशिश करता हूँ, खूब कोशिश करना पड़ता है। बीसों मरतबा आसानी से होते हैं चीज़ें, और अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा भी फरमाते हैं। तो ये कोशिश है वह मोमिन समझो, इसको कहते हैं मोमिन। मैं मुसलमान कते लिबास के जरिए से, उसके जरिए से, ये नहीं, जिंदगी के हर पहलू में उसको महलूज रखना है। जब महलूज रखता है लाखाफूना लौमत लाई, कौन क्या कहेगा, कौन बुरा कहेगा, कौन क्या समझेगा, ये दूर दूर तक जहन के अंदर नहीं, सिर्फ समझना है मेरा रब मुझे समझना है, मेरे रब के खातिर बताना है। ऐसे मरहले में आजमाइश बढ़ जाती है, कोई ताना देता है, ये देखो दिखलावे के लिए कर रहा, ये देखो बड़ी सखावत बता रहा, ये देखो बड़ी दयानतदारी बता रहा, ये सब आजमाइश की चीज़ें चलेंगी। अगर इखलास है और ऐसी चीज़ों में किसी काम में आगे बढ़ूँ, इल्ज़ाम भी देंगे, तोहमत भी लगेंगे वगैरह वगैरह। फौलाई का कान हसायु हूँ मशकूरा, तो ऐसे लोगों की हर किस्म की कोशिश अल्लाह ताला के पास काबिल अजर है, सवाब है, काबिल नेमत है, काबिल लुत्फ करम है, और ये जन्नत के लायक है। शुक्र से मशकूर, कुरान में पढ़ते जाएंगे अल्लाह के नामों में से नाम शाकिर, बंदों के नाम भी होते हैं शाकिर, अल्लाह का काम है शाकिर, बंदे का काम है शाकिर, बंदे के साथ जब शाकिर कहते हैं, शुक्र कहते हैं, मशकूर कहते हैं, तो अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्रिया अदा करना, अल्लाह के बताए तरीक़े पर यकीन रख कर उसके लिए जद्दोजहद करना। इसलिए दीन के हर मामले पर इत्तेबा फरमाबरदारी करने के मामले पर शुक्र का लफ्ज़ कहते हैं, यही मफहूम है सूरह इब्राहिम में लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अल्लाह ने फ़ायदा बता दिया, तुम ये शुक्रगुजारी वाली कैफियत बनकर ज़िंदगी के हर पहलू में चलोगे तो तुम्हारी दुनिया के भी चीज़ों में, तुम्हारी ज़िंदगी में हर चीज़ में बहुत ज़्यादा दूंगा, खैर बरकत अता करूँगा, इजाफा फरमाऊँगा, आखिरत में तो मैं अपनी शाया निशान तुम उसको नेमतों से नवाजूँगा। तो अल्लाह ताला जब शाकिर हैं, मशकूर हैं, तो बंदे के इत्तेबा फरमा बरदारी, इसके लिए जद्दोजहद करने वाले मामले के ऊपर अल्लाह ताला इसकी कदर करते हुए उसके एक अमल के ऊपर कम से कम 10 गुना इजाफा, तादाद को बढ़ाते हैं 70 तक इजाफे का जिक्र आता है, 700 तक जिक्र आता है। फिर ये फरमाते हैं तुम्हारे इस कैफियत के अदायगी में दिल में खलूस इखलास, इसमें दिखलावा नहीं, रियाकारी नहीं, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा चाहते हैं। इस कैफियत को जानकर बेहद तो हिसाब यरज़ुकु मन यशाउ बग़ैर हिसाब, बंदे की गिनती में शुमार में नहीं आ सकती चीज़ें, अल्लाह ताला अपनी किबरियाई के मुताबिक अपनी शान के लिहाज से अता फरमाएंगे। ये वजाहत इसलिए, ये उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, मैं आपका मशहूर हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ। और अल्लाह ताला भी इस बंदे के अमल के सोचते हैं, इनकी सारी की सारी चीज़ें मशहूर हैं, काबिले अजर व सवाब हैं, अल्लाह ताला अता फरमाएगा। अब इस मफहूम को जहन में रखना है, इसी से जुड़ी हुई ऊपर वाली आयत वो दुनियादारी से मुतालक वजाहत थी, दुनिया अता करने, दुनिया में आगे बढ़ाने, दुनिया के हासिल करने के लिए झगड़े उगड़े पैदा करने, नफरत पैदा करने, झूठी गवाही के जैसे हड़पने और उसमें कामयाब होते चलना, जो कुछ है हर इंसान के पास अल्लाह की अता है। अगर ये पूछो हाकिम वक्त इस ममलकत का कि ये भी अल्लाह ने अता किया, बिल्कुल अल्लाह ने अता किया,
कि अल्लाह ने उसको नवाजा, बिल्कुल अल्लाह ने नवाजा है। उस वक्त की सारी दुनिया का सबसे बड़ा सरकश नाफरमान, खुद को रब का दावा भी कर बैठा नमरूद, अल्लाह ने अन आताहुल्लाहु अल-मुल्क, अल्लाह ताला ने उसको बादशाह दिया था, बादशाहत वाला मनसब अल्लाह ने अता किया था, वह हिकमत के मुताबिक है, अल्लाह का फैसला खिलाफ नहीं है, मुखालिफ नहीं है। तो अब ये दोनों पहलुओं के बारे में फरमाते हैं, कुल्लन, चाहे वो दुनियादारी हो, आखिरत वाली जिंदगी, दुनिया का तर्ज हो, इंसान के साथ होने वाला आखिरत का तर्ज हो, इंसान के जद्दोजहद इरादे के साथ, आखिरत के इरादे के साथ, उसी इरादे का नाम समझो ईमान, इत्तेबा, इताअत, फरमाबरदारी, रब के बताए चीज़ों पर यकीन रख कर, और दूसरे का इरादा इन चीज़ों की हकीकत को न मान कर, उसकी परवाह न कर कर, बताए जाने पर भी यकीन न कर कर, दुनिया के ज़ाहरी फवायद को सामने रख कर, वगैरह वगैरह। तो हर एक इंसान को मदद हम ही करते हैं, उनमें इजाफा हम ही करते हैं, हाउलाई व हाउलाई, जो आज इस आयत में जिक्र किया गया इनको भी, जो वो जिक्र जो किया गया दुनियादारी आखिरत की परवाह न कर कर कुफ्र नाफ़रमान, उनको भी। उनको भी अता करने वाला हर हर चीज़ तुम्हारा रब है, अल्लाह ही की नेमतें हैं, इनको भी जब कुछ मिलेगा अल्लाह की नेमतें हैं। अगर बंदा समझे आखिर कितनी नेमतें हैं जो अल्लाह की तुम शुमार नहीं कर सकते, उसके ख़जाने में कमी नहीं होती, वहाँ का ना आता और रब्बी का महजूरा महजूर ममनू, तुम्हारे रब की दाद दहिश अता यानी अता करने का काम, अता की जाने वाली चीज़ें, इसके ऊपर कोई रोक टोक नहीं है। अब तुम्हारी मर्जी क्या लेना चाहते हो, वो देना चाहता है, क्या लेना चाहते हो वो देना चाहता है और वो देता है। इंसान की बनावट में अल्लाह ताला ने दो चीज़ें रखी, दोनों से एक तीसरी चीज़ निकलना है, एक नफ्स है, यानी मेरा जी चाहता है, मेरी मर्जी, मेरी ख्वाहिश है, मैं इसको चाहता हूँ, मैं इसको पसंद करता हूँ, मुझे यही होना, इसको कहते हैं नफ्स। इसी के पीछे पड़ता है तो इसकी मंजिल आगे बढ़ते हुए दोजख और दोजख की और नाकियाँ। उसी को सब कुछ समझ कर जिंदगी उसी के पीछे दौड़ाता है तो रास्ता रूट बदल गया, उसकी मंजिल आखिरी है अल्लाह के गजब वाला मुकाम, दोजख उसके होलना क्या। दूसरे इंसान के अंदर अल्लाह ने रूह रखा है, इसमें लताफत, ये रूहानियत वाली चीज है, इसको इख्तियार करते हैं तो इसकी मंजिल अल्लाह की रजामंदी, खुशनूदी, इनामात का मकाम, जन्नत उसकी नेमतें। लेकिन इस नफ्स को भी ताल्लुक़ है दिल से, उस रूह को भी ताल्लुक़ है दिल से, ये दोनों से ग़िज़ा मिलती है, नफ्स को भी रूह को भी। अब ग़िज़ा रूहानियत की बातें हैं या नफ्सानियत की बातें, अब जिसकी तरफ चलता है अल्लाह ताला की मदद होगी छोड़ी। जब इतना समझने के बाद बहुत बड़े मसले आ गए, जिंदगी अचानक दुरुस्त हो सकती है, आपके बगैर मेरी जिंदगी ने यह गलत तसव्वुर, अल्लाह ने आपके दिल में मेरे लिए मेरे अस्बाब को आपको सबब बनाया है, ये हो सकता है। अब इससे आगे बढ़ाई खड़िया मिलाती जाएगी, चाहे खबर मुर्दा बाकमाल
दर्जे का नेक भी हो, दुआ के लिए जा सकते हो, जाना चाहिए। हुक्म दिया फरानी फरानी हुक्म दिया है वला तुसल्ली अला आदिम मिनहुम माता अबदन वला तकुम अला कब्रिही। ऐ मुसलमान, ऐ मोमिन, गैर मुसलमान की खबर के पास जाकर मत खड़ा रहे और दुआ मत कर। सूरह तौबा में वजाहत के साथ, ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और एक कायदा तफसीर का, जब जब किसी चीज़ के मत करो बोलते हैं तो खिताब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिखता है उम्मतियों के लिए। देखो जो मुसलमान नहीं है, चाहे किसी भी कौम का, उसकी खबर के पास जाकर खड़े भी मत रहो, दुआ भी मत करो। पाबंदी लगाकर अलग कर दिया अल्लाह ने, तो हुक्म दे दिया मुसलमान की खबर के पास जाओ भी, दुआ करो भी। फिर वजाहत फरमा दी, ये कुरान ने कह दिया। फिर दूसरे के माकाल नबी वल्लदीना, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी जायज़ नहीं, दुरुस्त नहीं, और इसी तरह किसी मुसलमान के लिए भी नहीं। यस्तग़फिरा लिल्मुशरिकीन वलौ कानू उली क़ुर्बा, उससे पर क्या दुआ करना है, गैर मुस्लिम के हक में हरगिज़ दुआ नहीं करेंगे। चाहे वो रिश्ते के अंदर तुम्हारा बेटा होता क्यों नहीं, बाप होता क्या होता क्यों नहीं, बेटी होती क्यों नहीं, माँ होती क्यों नहीं, खानदान का करीबी होता क्यों नहीं, दूर का होता क्यों नहीं, मज़हब इस्लाम को पसंद नहीं करता, उससे हट गया है, गैर इस्लामियत का रंग छाया हुआ है, नाम कुछ भी रंग, उसमें क्या फर्क पड़ने वाला है, हरगिज़ दुआ भी नहीं करेंगे तो फिर क्या मतलब निकला। मुसलमान के हक में जाएंगे आप, दुआ करेंगे, उसके खबर के पास भी जाएंगे, दुआ करेंगे, उसके जनाजे में शरीक होंगे, दुआ करेंगे, यानी करो। और दुआ भी सिखाया अल्लाह ताला ने, वबनगफिर लना वलिखवानिना अल्लज़ीना सबकूना बिलईमान वला तजअल फी कुलूबिना। ये मरहूम ये मुर्दे के बारे में जो कुछ कजरवी थी, कुछ गम गुस्सा था, या जलन थी, या मेरे साथ कुछ ऐसी ये थी, अल्लाह ताला मेरे दिल से वो निकाल दे, इनको माफ कर। दुआ में सिखाया, लेकिन इसी फिक्र को अगर हटा देता है, ये खबर वाला मुझको करता है या गलती करता है, या गलती करता है, जब वक्त मिल जाता, जब इरादा होता, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद के बाद जन्नत में से खबर सर चले जाते, कभी तो तवील वक्त कब्रिस्तान के पास गुजारते दुआ इस्तग़फ़ार के अंदर। साल में एक मरतबा पाबंदी के साथ आप जबल उहद के पास, जहाँ जंगे उहद हुई थी, बावाज़ बुलंद खिताब करते हुए पाबंदी से जाकर दुआ करते थे। इन चीज़ों की हकीकत को एक साइड बयान कर कर आपस के अंदर ये जुज़वी चीज़ों के अंदर माशरे के अंदर तप रखा, बात सही सही बता दो, वजाहत कर दो, फैन्ना तुज़क्किरुकुमुल आखिरा, वजह भी बताई, इसलिए जाओ दुआ भी करो, ये भी करो कि तुमको तुम्हारी आखिरत याद आती है। जो खबर फैला की है ना, एक दिन तुम्हारी भी खबर बनने वाली है। किसी ज़माने में मशहूर भी था ना, तुम किसी भी दर्जे में पहुँचो तुम भी खबर में जाने वाली हो। ये तो हदीस की वजह थे, कुरान ने खुद कह दिया, मिन्हा खलकनाकुम व फिया नुईदुकुम व मिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। मुर्दे के ऊपर मिट्टी डालते वक्त यही पढ़ते हुए याद दिलाते हैं, हर इंसान को कुरान बताता है, मिट्टी से बने हो, जाना मिट्टी में मिलना है,
माटी में लगातार न हो मर जा, मिट्टी में मिल जा, मिट्टी में मिले माटी मिला। लेकिन बात यही तमाम नहीं हो गई, अभी ना नुखरी जुकुम, इसी मिट्टी से उठना है। जैसा मिट्टी से पैदा करके उठाया था दुनिया में, फिर लौटाएगा, फिर उठाएगा। पर तुम्हारे रब की अता है बेहद हिसाब है, लेने का तरीका ढंग से को वहाँ कुछ कभी नहीं है। अभी दोनों चीज़ों में आप जिंदों को ताकीद करते हैं, उन गौर करो ज़रा दुनिया की ज़िंदगी को, दुनिया में जीने वाले इंसानों को, उनकी एक्टिविटीज़ को, सरगर्मियों को, भाग दौड़ को, दुनिया हासिल करने के लिए अंदाज और रवैये को, बस जलना बाज मलाबाज सब एक दर्जे के नहीं है, सब एक क्वालिटी के नहीं है। गरीबी में भी दर्जा बंदी, अमीरी में भी दर्जा बंदी, कारोबार में, मामलात में, इल्म में, अमल में, फजल में, कर्म में, दर्जात में, ये हमारा तरफ से तकसीम है। वलल आखिरतु अकबर वलल आखिरतु अकसर, दोनों खिलाफ तर्जुमे में फर्क नहीं। वलल आखिरतु अकबर दरजात वलल आखिरतु अकसर दरजात व अकबर तफसीला व अकसर तफसीला। कबीर बहुत बड़ा, अक्सर बहुत ज्यादा, लेकिन जो खिलात है जो इस पर है वही पढ़ेंगे आप। वला आखिरत अकबर दरजात व अकबर तफजीला। लेकिन इतनी बात जहन नशीन रखते चलो, गौर करने के बाद अब इख्तियार करो दोनों पहलुओं को हमने बता दिया यानी अल्लाह ताला। दर्जा बंदी, इनामात, बड़े बड़े मर्तबे, बड़ा एजाज और इकराम, ये दुनिया के एजाज के पीछे क्यों पड़े हो? यही सब कुछ करके जो चलते हो ऐसा नहीं, बल्कि आखिरत का बहुत बहुत बड़ा है। अगर अक्सर पड़े बहुत बहुत ज्यादा है, तुम्हारे वहमो घिमान से भी ज्यादा है। वह अकबर तफसीला, जो फसीलत दे दी गई, दे दी जाएगी, एहसास और दर्जा बढ़ाया जाएगा, आखिरत का बहुत बहुत बड़ा अपने दुनिया वाले जो इसमें पड़ जाएगा, मजनून है, हौला है, दीवाना है। बल्कि हौला है कि दुनियादारी की तरफ जो चल पड़ते हैं ये करते। लेकिन ईमान से जुड़े आए हुए अफराद ऐसे शख्स को ये बड़ा साहिब कमाल है, इससे दुआ लेना बरकत है, इसके हाथ को मिला देना बरकत है, इसको चूम लेना बरकत है, इसका कदम मेरे घर में पड़ जाना बरकत है, क्योंकि उन्हें इस रास्ते की तरफ पड़ा हुआ है, उनकी इस कैफियत नहीं जाता। इनकी सादगी के ऊपर, कभी फटे पुराने कपड़ों के ऊपर, कभी सादे सीधे कैफियत के ऊपर, जो हमेशा कड़ा का इस तरह की तरफ कभी पड़ा नहीं रहता, कपड़ों की सफाई का ख्याल रखता है, सतर छुप जाना बस का ख्याल रखता है, और हम वो नहीं करते। कोई अच्छा हमको समझे, दूसरे के सामने हम अच्छा बनकर पेश हो जाए। उर्दू का महावीरा भी हैदराबादियों का, देखो पहनना है दूसरों के लिए, दोस्तों के लिए, दोस्त देखेगा भाई क्या लिबास है, क्या कपड़े हैं, कैसे बहुत अच्छे लग रहे हो, बहुत अच्छे दिख रहे हो, ये भी सीना फुलाकर शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। उर्दू का ये महावीरा है, खाना पेट के लिए है, पहनना दोस्तों के लिए है, दूसरों के लिए। बल्कि आगे वजाहत ये भी करते हैं, घर में कुछ भी खा लो, भले भूखे भी रह जाओ, भले रोटी चटनी खा लो, लेकिन दूसरों के सामने फखर जताने के लिए क्या करो, एक खाने का दाना लो, थोड़ी सी हल्दी में उसको लगा दो, दाढ़ी या मुंह के किसी हिस्से में उसको अटका लेके इत्मीनान से अच्छे कपड़े पहन के निकल जाओ, दोस्तों हवाब में देखते कहेंगे चोर की दाढ़ी में तुमका, वो आज बाग कमाल फसल की गजा खा कर आए हो, अरे वो कैसा, वो
बिरयानी का दाना आपके पास पूछ को लगा हुआ है, दाढ़ी में छिपा हुआ है, और क्या खाया उसको नहीं मालूम। ये दुनियादारी का तरीका है। अलग अल्लाह का इरशाद है, बस फिक्र रखकर अपनी जिंदगी के रंग को बदलो, और जो चाहते हैं आखिरत, इस उनवान से अल्लाह ताला उसकी मदद फरमाते हैं, ये जिंदगी आसान करते हैं। कभी आजमाइश होती है, साबित कदम रहने की फिक्र करो, कामयाबी अल्लाह ताला अता करते हैं। वल्लज़ीना कफरू युकातिलूना अत्ताहु وخاتلوا اولياء الشيطان ان كيد الشيطان كان ضعيفا। ये बड़ा मुश्किल दिखता है, हिम्मत करके आगे तो बढ़ के देखो, अरे इतना था ये आसान। सर्दी बहुत है बाबा, सोने से पहले सा वजू करके सोना करते, हा बोल के जाइए, जब शुरू कर दीजिए आसानी से पूरा भी हो जाए। जाने से रोकने वाला ख्याल जो बार बार आ रहा था, करने लगे तो आसानी के साथ इख्तिताम तक भी पहुंच गया, कोई आकर रोकर हाथ पकड़ा हटाया भी नहीं। अपने तौर पर, मिसाल के तौर पर, हर दुश्वार काम के लिए अल्लाह ने फरमाया, जाहिर तौर पर सोच और फिक्र करोगे तो बड़ा दुश्वार दिखेगा। अबा अबा कहोगे, आहा कहोगे, यही कहोगे, वो दुश्वार समझोगे, आगे बढ़ो, तुम्हारा रब मदद कैसे करता देखो, आसान हो जाएगा। जब आसान हो जाएगा तो आखिरत के हर मंजिल अल्लाह ताला आसान फरमाते चले जाएंगे। अब कई अहकाम आते चलेंगे इंसान की जिंदगी में नेकी से जुड़ने के लिए, ना फरमाने का दोजख के रास्ते से बचने का क्या तरीका है, अगले आंखों में वही आएगा।